चहत चहत की पुर नर नारी, चहत प्रात उर आरत भार। जगत सब निशि भयउ बिहाना, भरत बुलाई सचिव सुजाना। कलौ लेहु सब तिलक समान, बनहि देव मुनि राम ही राय। बेगी चलहु सुनि सचिव जोहारे, तुरत तुरग रथ नाग सवारे। अरुंधति अरु अग्नि समान, रथ चढ़ी चले प्रथम मुनि राय। विप्रबिंद चढ़ी वाहन नाना, चले सकल कपि तेज निधान। नर लोग सब सचि सचि जान, चित्रकूट कह कीन बयान। शिविका सुभग जाहि बखानी, चढ़ी चढ़ी चलत भई सधुरानी। सौंपी नगर सुचि सेवकनी, सादर सकल चलाई। रामा सादर सकल चलाई। सुमिरि राम सिय चरण तज, चले भरत दो भाई। मंगल बरने मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट हारी। स्नेह के सुजान, प्रेम के तत्व को जानने वाले भरत जी ने सब माताओं को आर्थ दुखी जानकर उनके लिए पालकियां तैयार करने तथा सुखासन यान सुखपाल सजाने के लिए कहा। नगर के नर नारी चकवे चकवी की भांति हृदय में अत्यंत आर्त होकर प्रातः काल का होना चाहते हैं। सारी रात जागते जागते सवेरा हो गया। तब भरत जी ने चतुर मंत्रियों को बुलवाया और कहा, तिलक का सब सामान ले चलो, वन में ही मुनि वशिष्ठ जी श्री रामचंद्र जी को राज्य देंगे, जल्दी चलो। यह सुनकर मंत्रियों ने वंदना की और तुरंत घोड़े, रथ और हाथी सजवा दिए। सबसे पहले मुनिराज वशिष्ठ जी अरुंधति और अग्निहोत्र की सब सामग्री सहित रथ पर सवार होकर चले। फिर ब्राह्मणों के समूह, जो सब के सब तपस्या और तेज के भंडार थे, अनेकों सवारियों पर चढ़कर चले। नगर के सब लोग रथों को सजा सजा कर चित्रकूट को चल पड़े, जिनका वर्णन नहीं हो सकता। ऐसी सुंदर पालकियों पर चढ़ चढ़ कर सब रानियां चली। विश्वास पात्र सेवकों को नगर सौंपकर और सबको आदर पूर्वक रवाना करके तब श्री सीता जी के चरणों को स्मरण करके भरत शत्रुघ्न दोनों भाई चले। राम दरस बस सब नर नारी, जनु करी करी चले तकी बारी। बंसिय राम समुझि मन माही, सानुज भरत प्यारे जाहि। देखि सुन सनेहु लोगे अनुरागी, उतरि चले है गए रथ त्यागी। जाई समीप राखी निज डोली, राम मातु मृदु बानी बोली। तात चढ़ऊ रथ बलि महतारी, होय प्रिय परिवार दुखार। तुमरे चलत चली सब लोगु, सकल शोक कृष्ण ही मग जोगु। सिर धरि बचन चरण सिरुनाई, रथ चढ़ी चलत भये दो भाई। तमसा प्रथम दिवस करी वासु, दूसर गोमति तीर निवासु। पै आहार फल असन एके, निशि भोजन एक लोग। रामा निशि भोजन एक लोग, करत राम हित नेम व्रत। परिहरि भूषण भोग, मंगल गगन मंगल
दशरथ अजीर बिहारी। दीन दयाल वीर संभारी, हरहु नाथ मम संकट हारी। श्री रामचंद्र जी के दर्शन के वश में हुए, दर्शन की अनन्य लालसा से सब नर नारी ऐसे चले मानो प्यासे हाथी हथिनी जल को तक कर बड़ी तेजी से बावले से हुए जा रहे हैं। श्री सीताराम जी सब सुखों को छोड़कर वन में हैं। मन में ऐसा विचार करके छोटे भाई शत्रुघ्न सहित भरत जी पैदल ही चले जा रहे हैं। उनका स्नेह देखकर लोग प्रेम में मग्न हो गए और सब घोड़े हाथी रथों को छोड़कर उनसे उतरकर पैदल चलने लगे। तब श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी भरत जी के पास जाकर और अपनी पालकी उनके समीप खड़ी करके कोमल वाणी से बोली, हे बेटा, माता बन्नैया लेती है, तुम रथ पर चढ़ जाओ, नहीं तो सारा प्यारा परिवार दुखी हो जाएगा। तुम्हारे पैदल चलने से सभी लोग पैदल चलेंगे, शोक के मारे सब दुबले हो रहे हैं, पैदल रास्ते के योग्य नहीं है। माता की आज्ञा को सिर चढ़ाकर और उनके चरणों में सिर नवाकर दोनों भाई रथ पर चढ़कर चलने लगे। पहले दिन तमसा पर वास करके दूसरा मुकाम गोमती के तीर पर किया। कोई दूध ही पीते, कोई फलाहार करते और कुछ लोग रात को एक ही बार भोजन करते हैं। भूषण और भोग विलास को छोड़कर सब लोग श्री रामचंद्र जी के लिए नियम और व्रत करते हैं। सही तीरे बसी चले बिहान, श्रृंग बेरपुर सब नियरा, समाचार सब सुने निषादा, हृदय विचार करई सभी सारा, कारण कवन भरत बने जाहि, है कछु कपट भाव मन माहि, जो पै जिय न होति कुटिलाई, तो कतुरीन संग कटकाई, जानहि सानुज राम ही माहि, करऊँ अकंटक राज सुखाई, भरत न राजनीति उरयानी, तब कलंको अब जीवन हानि, सकल सुरासुर जुरहि जुझारा, राम ही समर न जीत निहार, का आचरज भरतु अस करहि, नहीं बिच बेली अमीय बल करहि, अस विचार गुह ज्ञाति जसने, कयऊ सजग सब हो, रामा कयऊ सजग सब हो, हतवा सहु को रहु तरनी, कीजिए घाटारो, मंगल करनी मंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजीर बिहारी, दीन दयाल वीर संभारी, हरहु नाथ मम संकट हारी। रात भर सई नदी के तीर पर निवास करके सवेरे वहां से चल दिए और सब श्रृंगवेरपुर के समीप जा पहुंचे। निषाद राज ने सब समाचार सुने तो वह दुखी होकर हृदय में विचार करने लगा, क्या कारण है जो भरत वन को जा रहे हैं। मन में कुछ कपट भाव अवश्य है। यदि मन में कुटिलता है न होती तो साथ में सेना क्यों ले चले। समझते हैं कि छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम को मारकर सुख से निष्कंटक राज्य करूंगा। भरत ने हृदय में राजनीति को स्थान नहीं दिया, राजनीति का विचार नहीं किया। तब पहले तो कलंक ही लगा था, अब तो जीवन से ही हाथ धोना पड़े। संपूर्ण देवता और दैत्य वीर जुट जाएं तो भी श्री राम जी को
रण में जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जो ऐसा कर रहे हैं इसमें आश्चर्य ही क्या है। विष की बेलें अमृत फल कभी नहीं फलती। ऐसा विचार कर निषाद राज ने अपनी जाति वालों से कहा कि सब लोग सावधान हो जाओ, नावों को हाथ में अर्थात कब्जे में कर लो और फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक दो। होहु संजोई रोकहु घाट, ठाटहु सकल मरए के ठाट। सन्मुख लोह भरत सन लेऊ, जियत न सुर सरि उतरन देऊ। समर मरन पुनि सुर सरि तीर, राम काजु धन भय गुसरी। भरत भाई नृपु मैं जन नीचु, बड़े भागे असी पाई मीचु। स्वामी काज करि हऊँ रन राज, जस धवली हऊँ भुवन दस चारि। तजऊ प्राण रघुनाथ निहोरे, दुहु हाथ मुद मोदक मोरे। साधु समाज न जाकर लेखा, राम भगत महु जासु नरेखा। जाय जियत जग सो महि भारु, जननी जौबन बिटप कुठारु। विगत विषाद निषादपति, सबहि बड़ाई उछाहु। रामा सबहि बड़ाई उछाहु। सुमिरि राम मांगेउ तुरत, तरकस धनुष स्वनाहु। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरद संभारी, हरहु नाथ मन संकट हारी। सुसज्जित होकर घाटों को रोक लो और सब लोग मरने के साज सजा लो, अर्थात भरत से युद्ध में लड़कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं भरत से सामने मैदान में लोहा लूंगा, मुठभेड़ करूंगा और जीते जी उन्हें गंगा पार न उतरने दूंगा। युद्ध में मरण, फिर गंगा जी का तट, श्री राम जी का काम और क्षण भंगुर शरीर, जो चाहे जब नाश हो जाए। भरत श्री राम जी के भाई और राजा, उनके हाथ से मरना और मैं नीच सेवक, बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूंगा और 14 लोकों को अपने यश से उज्जवल कर दूंगा। श्री रघुनाथ जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे तो दोनों ही हाथों में आनंद के लड्डू हैं, अर्थात जीत गया तो राम सेवक का यश प्राप्त करूंगा और मारा गया तो श्री राम जी की नित्य सेवा प्राप्त करूंगा। साधुओं के समाज में जिसकी गिनती नहीं और श्री राम जी के भक्तों में जिसका स्थान नहीं, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यर्थ ही जीता है। वह माता के यौवन रूपी वृक्ष के काटने के लिए कुल्हाड़ मात्र है। इस प्रकार श्री राम जी के लिए प्राण स्मरण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और सबका उत्साह बढ़ाकर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकस, धनुष और कवच मांगा। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की